Namaste. Assalamu alaikum. It's the Cinni. And thanks for finding me. In this video, I'm going to talk about the Cinni brand. This branding name is popularly for manufacturing of table fan. So you can available this fan only in Indian continental. I make this video particularly for Indian customer. So I'm using and speaking the Indian Hindi language. So अभी so इधर में लिखा है for lubrication use thin machine oil. So अब जब फैन खरीदेंगे मुझे लगता है उस दुकान में स्विंग मशीन कुछ ऐसे प्रोडक्ट के ऑयल होते हैं। ये तो एक्चुअली सागर स्विंग मशीन ऑयल है। देखिए ये में लॉक्स भी है और तो मैं फैन का है। तो इसमें जो लिखा है फॉर लुब्रिकेशन यूज थिन मशीन ऑयल। सो ये ऑयल पूरा एकदम थिन, ज़्यादा मोबिल की तरह ज़्यादा थिकनेस इतना ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है। इट्स मोर नॉट डेंस, इट इज़ वेरी वेरी थिन। यू कैन यूज दिस ऑयल फॉर लुब्रिकेशन। मैं तो इसको 20 आवर्स पर डे मैं इसको रन करता हूँ। तो मुझे आफ्टर यूजिंग 1 week, after using every week, we used only 4 drops। तो आपको किधर में देना है देखिए, वो एकदम देखिए, वो एकदम मेरा तो उंगली नहीं जा रहा है इतना दूर। ये वो जो आप डायमीटर देख रहे हैं एकदम मिडिल में, उसमें आपको ये ऑयल देना पड़ेगा, इधर से ऑयल देना पड़ेगा। देखिए वो आपका जो थोड़ा सा ये देखिए डायमीटर के ऊपर थोड़ा सा एक पॉइंटेड है, थोड़ा सा एक होल है, उस होल में आपको देना पड़ेगा। तो जो मेरा जो घर में जो पहले जो पुराना फैन है उसमें इधर में और इधर में 3 होल्स रहता था। There was 3 holes for using the oil to put it in, और इधर में और एक होल रहता था। तो इसमें अभी मॉडिफिकेशन डिज़ाइन में उसको होल को बंद कर दिया। सो अभी मैं इसको रन करूँगा। देखिए मैं ये ऑफ कर अभी जब ये ऑन हो जाएगा तब ये बहुत ही साउंड होगा। देखिए अभी मैं ऑन कर दिया। देखिए इसके साउंड आप सुन सकते हैं। ये देखिए अभी ये 6 फीट है, 6 फीट है। अभी 18 फीट है, अभी 20 फीट से एकदम मैंने अभी इधर में चलाया। देखिए ये 30 फीट से इधर से देखिए ये आप पूरा आराम से हवा पा सकते हैं। देखिए एक मैं अभी तो मैं आपको थोड़ा सा ट्राई करके दिखाता हूँ। देखिए ये मेरा हैंड में ये एक पेपर है। देखिए ये पेपर कितना अच्छा से उड़ रहा है। देखिए स्ट्रेट नहीं हो रहा है। देखिए ये टोटल डिस्टेंस है 30 फीट से, इतना सही था। अब कैमरा थोड़ा सा वाइड एंगल है, दिस माय कैमरा यूजिंग वाइड एंगल कैमरा। सो दिस ये इतना दूर से देखिए, ये देखिए कितना अच्छा से उड़ रहा है। देखिए सो आप अगर ये अभी 30 फीट से, तो आप अगर 60 फीट तो 60 फीट चला भी जाए तो आप निश्चिंत आराम से आप हवा को बहुत अच्छी तरह से फील कर सकते हैं। 50 फीट से देखिए इतना ज़ोर से ये हवा, इतना फीट। देखिए आप अगर बहुत 400 mm जो डायमीटर मैंने आपको बताया था, वो जो आप अब अगर खरीदते तो
उसमें मुझे लगता नहीं है इतना दूर से आप हवा पास सकते हैं। जो स्टैंड फैन है, इतना बड़ा स्टैंड फैन होता है, नीचे से ऊपर तक स्टैंड फैन होता है, वो इतना दूर से हवा आपको आराम से पास है। वो भी 40 फीट के दूरी से वो उस फैन में आप हवा बहुत अच्छी तरह से आप पाएंगे। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है ये फैन। बहुत ही छोटा है फैन, 300 सीट है। सेम साइज के फैन मेरे घर में भी है। वो 35 years that फैन was 35 years old। उस फैन में ज़्यादा स्पीड भी नहीं था लेकिन इस फैन में बहुत ही स्पीड है। देखिए इसका नॉइस बहुत ही ज़बरदस्त नॉइस है। आपको रात में, मुझे लगता है आपको रात में 2-3 दिन थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है इसमें भी। मुझे तो प्रॉब्लम हुआ, अभी ठीक ही है। देखिए अभी नॉइस आपको सुनिए। ये ज़्यादा गर्म भी नहीं होता। मैंने ये 20 आवर्स इसको चलाया, ये ज़्यादा गर्म भी नहीं है तो भी अभी मैं इस वीडियो को एंड कर रहा हूँ। मुझे लगता है आपको यू कैन एंजॉय दिस वीडियो एंड आपको अगर पसंद आया तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर मत भूलिए। आई होप यू एंजॉय दिस वीडियो एंड डू नॉट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय वीडियो चैनल। So take care. God bless you. Bye bye.